बीटीएस मेंबर के सबसे फेवरेट वर्ड्स कौन से? चलो गाइज मैं आज आपको इस वीडियो में बताता हूँ। तो गाइज नंबर 7 पे आते हैं हमारे प्यारे आर्यन, जिन्हें सबसे ज्यादा पसंद है पैरेट्स। फिर आते हैं गाइज दोस्तों हमारे प्यारे शहनशाही शुगा, जिन्हें सबसे ज्यादा पसंद है कबूतर। फिर आते हैं गाइज हमारे प्यारे जेहो, जिन्हें सबसे ज्यादा पसंद है किंगफिशर। और गाइज फिर आते हैं हमारे प्यारे वर्ल्ड वाइड हैंडसम जीप, जिन्हें सबसे ज्यादा पसंद है टीट। और गाइज फिर आते हैं हमारे प्यारे मोची, आई मीन हमारे प्यारे जिमिन, जिन्हें सबसे ज्यादा पसंद है लोन्स। फिर आते गाइज हमारे प्यारे बीटीएस के बी, जिन्हें सबसे ज्यादा पसंद है तुर्की। और गाइज नंबर 1 पे आते हैं हमारे सबके प्यारे मेंबर, आई मीन हमारे गोल्ड माइन जंगू, जिन्हें सबसे ज्यादा पसंद है बैलेंस। गाइज आपको बीटीएस के मेंबर के वर्ड्स कैसे लगे प्लीज कमेंट करके बताओ, और हमारे प्यारे बीटीएस मेंबर के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करो।